सुपर इलेक्ट्रिक चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के स्टूडियो में हमारे पास एक कट ऑफ मशीन है। ये कट ऑफ मशीन बहुत ज़्यादा स्पार्क कर रही है और बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है। चलिए अभी हम चेक कर लेते हैं। देखिए प्लग को यहाँ पर लगा कर रखा है, जैसे स्विच को ऑन किया जा रहा है देखिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्पार्किंग हो रही है और साउंड भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो किस तरह से कट ऑफ मशीन को ओपन किया जाएगा, किस तरह से इसे रिपेयर किया जाएगा समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पर नॉर्मली स्पार्किंग करने के मेनली दो ही रीज़न होते हैं, या तो इस कट ऑफ मशीन का कार्बन ब्रश खराब हो चुका है या फिर आर्मेचर की कोई प्रॉब्लम है। तो हम सबसे पहले कार्बन ब्रश को चेक कर लेते हैं। देखिए कार्बन ब्रश के होल्डर को हमने निकाला। यहाँ पर देखिए ये हमारे पास कार्बन ब्रश है जो कि एकदम फ्रेश कंडीशन में है। दैट मीन्स कार्बन ब्रश का कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं है। चलिए अब हम आर्मेचर को यहीं से देखने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ से होल्डर से यदि हम देखते तो जो हमारा आर्मेचर है वह यहाँ से घिस चुका है या घिसा हुआ नज़र आ रहा है। चलिए इसे हम अच्छे से थोड़ा चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर आर्मेचर हमारा एकदम फ्रेश है। इसे हम और अच्छे से चेक कर लेते हैं। देखिए एकदम आर्मेचर यहाँ पर फ्रेश है। यदि कहीं से आर्मेचर हमारा घिस जाता है या कट जाता है तो उस कंडीशन में देखिए यहाँ पर हमारा जो आर्मेचर है पूरी तरह से घिस चुका है और हल्का सा कट भी चुका है। अब जब कार्बन ब्रश यहाँ पर कांटेक्ट में आते हैं तो यहाँ पर हमारी मशीन स्पार्क करती है। देखिए आर्मेचर को यहाँ आप थोड़ा ध्यान से देखिए तो यहाँ से घिसने के कारण ही आर्मेचर से वहाँ पर स्पार्किंग आ रही है। तो हमें यह तो पता चल चुका है जो प्रॉब्लम है वो आर्मेचर की है। चलिए अब हम आर्मेचर को किस तरह से ओपन किया जाएगा समझ लेते हैं। देखिए यहाँ से सेकंड कार्बन ब्रश को भी हमें रिमूव कर लेना है। चलिए अब इसे किस तरह से ओपन किया जाएगा आप इसे ध्यान से वॉच कीजिए। देखिए यहाँ पर नॉर्मली 4 एलन बोल्ट आपको खोलना होगा। देखिए यहाँ पे 2 आपको इस पत्ते को फिट करने का जो होल्डर आता है इसके पीछे देखिए 2 एलन बोल्ट दिए गए हैं और 2 एलन बोल्ट उस तरफ दिया गया है। तो चारों एलन बोल्ट को आपको यहाँ से निकाल लेना है। एलन बोल्ट को खोलने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ पर पत्ता फिट करने का जो स्टैंड होता है इसे हमें निकाल लेना है। देखिए एलन बोल्ट में जो आपको एलेंकी का यूज़ करना होगा वो 4 की एलेंकी यहाँ पर लग रही है। तो 4 की एलेंकी की सहायता से चारों एलन बोल्ट को आपको ओपन कर लेना है। नॉर्मली इस तरह से यदि स्पार्किंग होती है तो या तो आपके आर्मेचर का ही फॉल्ट होता है या फिर कार्बन ब्रश पूरी तरह से घिस चुके होते हैं या होल्डर वहाँ पे लूज़ नहीं होता, फंस चुका होता है। तो नॉर्मली ये 2-3 ही रीज़न होते हैं और 2 जो एलन बोल्ट है वह यहाँ से खुलेंगे। चलिए हम एलेंकी की सहायता से यहाँ से पूरी तरह से चारों एलन बोल्ट को निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ से ये लूज़ हो चुका है। चलिए हमारे पास जो चौथा एलन बोल्ट है उसे भी हमें खोल लेना है। चलिए अब यहाँ पर इस कवर को देखिए किस तरह से रिमूव किया जाएगा। तो देखिए यहाँ से ये कवर को हम पहले निकाल लेते हैं। देखिए हमारा कवर निकल चुका है। अब यहाँ से इसे भी हमें निकाल लेना है इस मैकेनिज़्म को। देखिए इसके पीछे हमारा आर्मेचर फिट होता है। चलिए इस मैकेनिज़्म को अभी हमने निकाल लिया है। अभी हम आर्मेचर को एक बार और अच्छे से चेक कर लेते हैं आर्मेचर की प्रॉब्लम है या नहीं। देखिए आर्मेचर को यहाँ हम देखते हैं तो आर्मेचर यहाँ पर घिस चुका है और आर्मेचर के घिसने के कारण ही जब कार्बन ब्रश का इससे संपर्क या कांटेक्ट होता है तो हमारी मशीन साउंड करती है। तो हमें इस आर्मेचर को चेंज करना होगा। देखिए यहाँ पर हमारे पास जो फील्ड कॉइल है, जो फील्ड कॉइल भी एकदम परफेक्टली वर्क कर रही है, फील्ड कॉइल एकदम सही है। तो यहाँ पर देखिए हम नया आर्मेचर यहाँ ऑलरेडी ला कर रखे हैं। चलिए इस आर्मेचर को भी हमें इसमें फ़िट करना होगा। काफ़ी आसानी से फिट हो जाएगा, कोई भी इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बट सबसे पहले आपको बेरिंग को इसमें फ़िट करना होगा। तो चलिए जो हमारे पास ओल्ड आर्मेचर है इसके बेरिंग को हम पुलर की सहायता से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर पीछे का जो आर्मेचर में बेरिंग लगा है इसे हम पुलर की सहायता से देखिए इस तरह से प्रेशर आपको लगाना होता है और प्रेशर लगाकर आप आसानी से इस बेरिंग को निकाल सकते हैं। चलिए हमारा यह बेरिंग निकल चुका है। अब इस बेरिंग को हमें न्यू आर्मेचर में फ़िट करना होगा। तो देखिए ये काफ़ी आसानी से बेरिंग फिट हो जाएगा। नॉर्मली आपको जस्ट इसे हल्का सा ठोकना ही होता है। तो इस तरह से आप आसानी से इस बेरिंग को फिट कर लीजिए और इस आर्मेचर को चेंज कर लीजिए। काफ़ी आसानी से आप खुद ही चेंज कर सकते हैं, किसी मैकेनिक को भी नॉर्मली दिखाने की ज़रूरत नहीं। यदि आपको प्रॉपर इसकी फिटिंग याद है, इस तरह से आप इसे केयरफुली वॉच कीजिए। इस कवर को देखिए यहाँ पर हमें फिट करना होता है
और जो आपको 4 होल दिख रहे हैं उसमें 4 एलन बोल्ट आपके टाइट हो गए। देखिए कवर हमारा लग चुका है। सिंपल सा आपको आर्मेचर को इसमें फिट कर देना होता है। देखिए आसानी से आर्मेचर आपका इसमें फिट हो जाएगा। अब यहाँ इसके ऊपर जो मैकेनिज़्म है उस मैकेनिज़्म को हमें यहाँ पे टाइट कर देना है। देखिए इस तरह से काफ़ी आसानी से फिट हो जाएगा। आप खुद ही इसे रिप्लेस कर सकते हैं। देखिए इसे हल्का सा आपको ठोकना होगा। तो चलिए इसे हम ठोक कर अभी फिट कर लेते हैं। देखिए ये प्रॉपर फिट हो चुका है, काफ़ी आसानी से फिट हो जाएगा। देखिए ये मैकेनिज़्म हमारा फिट हो चुका है। अब इसके ऊपर हमें कवर लगा देना है। अभी इस मशीन को हम चला कर भी देखने वाले हैं इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ है या नहीं। अभी इस कवर को हमें इसके ऊपर लगा देना है। तो जिस तरह से हमने 4 एलन बोल्ट को खोला था उसी तरह से इसमें ये फिट हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम इसका फ्रंट कवर लगा लेते हैं। चलिए फ्रंट कवर काफ़ी आसानी से लग जाएगा। जो 2 एलन बोल्ट है उसे आपको यहाँ होल से टाइट करना होगा और 2 एलन बोल्ट डायरेक्टली आपके टाइट हो जाएंगे। चलिए यहाँ पर इसे आपको एकदम सही से रखना होगा, इसका बैलेंस बनाकर। सो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और इस कटअप मशीन रिपेयरिंग से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो उसे कमेंट्स में ज़रूर पूछें। और कोई स्पेशल टॉपिक जिसके ऊपर आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हम पूरी कोशिश करेंगे उस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना सके। चलिए इस तरह से हमें चारों एलन बोल्ट को टाइट कर लेना है। देखिए हमारी मशीन का आर्मेचर यहाँ पर कंप्लीट चेंज हो चुका है। जस्ट हमें चारों एलन बोल्ट को यहाँ पे टाइट कर लेना है। देखिए अभी हमारी इसे सभी चारों एलन बोल्ट को फुल टाइट करना है, क्योंकि कटअप मशीन में बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। यदि एक भी एलन बोल्ट ढीला होगा तो आगे चलकर समस्या आ सकती है। तो सभी को आप फुल टाइट कीजिए। चलिए हमारे यहाँ पे सभी एलन बोल्ट टाइट हो चुके हैं। अभी हम इस मशीन को चलाकर भी देखने वाले हैं साउंड की प्रॉब्लम जो थी वो सही हुई है या नहीं। चलिए अभी इसके ऊपर हमें कार्बन ब्रश को फिट करना होगा। तो कार्बन ब्रश देखिए, जब आप कार्बन ब्रश को फिट करें तो होल्डर ने ढीला रहना चाहिए, एकदम फंसना नहीं चाहिए। तो इससे हल्का सा ढीला ज़रूर रहे, इसका आपको ध्यान रखना है। कई बार कार्बन ब्रश टाइट हो जाता है तो टाइट होने के कारण भी वहाँ स्पार्किंग की समस्या आती है। तो इसे आपको हल्का सा लूज़ रखना है। देखिए कार्बन ब्रश हमारे फिट हो चुके हैं। चलिए अब हम इस मशीन को रन कर लेते हैं। प्लग हमने लगा कर रखा है। देखिए अब जैसे ही स्विच को ऑन किया जाएगा, देखिए स्पार्किंग तो हो रही है बट हल्की सी, जो कार्बन ब्रश अभी न्यू है इस कारण जैसे जैसे हमारी मशीन रन करती जाएगी स्पार्किंग कम होती जाएगी। देखिए जैसे स्विच को ऑन किया परमानेंट, अभी हम इसे रन कर देख लेते। देखिए परमानेंट भी रन करेंगे तब भी इसका साउंड की जो समस्या थी वो सही हो चुकी है। तो इस तरह से आप कटअप मशीन को काफ़ी आसानी से आर्मेचर चेंज कर रिपेयर कर सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। तो आज के लिए इतना ही। थैंक्स फ्रेंड।